गौरव एक बनाना देना जरा। बनाना? हाँ बनाना। तुम तो डाइट पे हो और फिर ये बनाना? तो वेट लॉस में बनाना खा सकते हैं। एक फ्रूट आपकी वेट लॉस जर्नी डिसाइड नहीं करता। इवन बनाना और एप्पल में होती है ऑलमोस्ट सेम कैलोरी। सो बनाना को विलन मत बनाओ। इट कैन बी टर्न आउट टू बी अ हीरो अगर आप उसको प्रॉपर अपनी मील्स में ऐड करते हो। तो अगर आपको भी चाहिए इजी बनाना रेसिपीज जो वेट लॉस में हेल्प करे तो इस रील को सेव करो और ज्यादा से ज्यादा शेयर करो। बाय बाय।